भगवान शिव का एक ऐसा रहस्यमयी मंदिर जिसे देखकर वैज्ञानिक भी दंग रह गए। तमिलनाडु के कुंभकोणम में मौजूद एक हिंदू मंदिर है जिसे 12वीं सदी में चोल के राजाओं ने बनाया था और यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। इस मंदिर की खास बात इसकी सीढ़ियां हैं जिन्हें इस तरीके से बनाया गया है कि इन पर कदम रखने पर इनसे मधुर संगीत की अलग अलग ध्वनियां सुनाई देती है। यह ध्वनि क्यों आती है और इसके पीछे का कारण क्या है, इसका साफ पता आज तक नहीं चल पाया है। और साल 2004 में इस मंदिर को यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी जगह दी गई थी।